वेलकम टू एंड वाटर। ये इनका एक वॉशरूम होता है लेडीज़, इधर जेंट्स वॉशरूम होता है, इधर इनका इंजन आप देख सकते हैं, इंजन इधर है। यहाँ पर सीटिंग एरिया है, यहाँ से बैठ के सभी व्यू देखते हैं। यहाँ पे ट्यूब वगैरह सब फैसिलिटीज़ हैं। ऐसे ही इधर भी है, इधर भी है, इधर भी है। यहाँ से इसका एंट्री है। यहाँ पे ऐसे ऐसा इसका व्यू है कुछ दिखने में।